बड़ी मुसीबत को बुलावा दे रहा है तू। अरे कहीं से गोली चलने की आवाज आई है उस तरफ से। बेटा, यदि तुझे गर्लफ्रेंड से ज्यादा अपनी माँ की जान प्यारी है तो तू इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में लाल दिल जरूर भेजेगा। I know the two of you know nothing much.